आज हम चाइनीज़ स्टाइल में चिली चना बनाने जा रहे हैं। तो इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखें। ये बहुत ही अच्छे बनते हैं और इस रेसिपी को एक बार ट्राई करना तो बनता है। हेलो दोस्तों, मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप न्यू हैं मेरे चैनल पर तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ ही न्यू वीडियो अपडेट के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। 1 कप करीब मैंने चना लिया है। इसके लिए ये बड़े वाला चना है, आप इसमें छोटे साइज़ के चना भी ले सकते हैं। मॉर्निंग में 9:30 बजे के करीब मैंने इसे गर्म पानी में सोक किया था और इसके बाद मैंने इसे धूप में रख दिया था। अभी करीब 12:30 बजने वाले हैं, 3 घंटे हो चुके हैं, पर चने बहुत ही अच्छी तरह से भीग चुके हैं। तो इस ट्रिक के साथ आप चनों को भिगोएं। मैंने काफ़ी गर्म पानी में इन्हें सोक किया था और उसके बाद ये धूप में अच्छे से फूल गए हैं, आप देख सकते हैं। तो इन्हें हम बॉयल कर लेंगे। तो चने के ऊपर हम 1-1.5 इंच तक का पानी डालेंगे और नमक डालेंगे स्वाद अनुसार और प्रेशर कुक कर लेंगे चनों को। तो अब हम कुकर का ढक्कन बंद करेंगे और करीब 5 विसिल इसे फुल फ्लेम पर ही आने देंगे। इसके बाद लो फ्लेम करके 7 से 8 मिनट कुकर को और हम गैस पर रहने देंगे। इसके बाद जब इसका प्रेशर रिलीज़ हो जाएगा तो इसे हम खोल देंगे। आप चने को देखकर कह नहीं सकते कि ये रात भर हमने भिगोया नहीं। बिल्कुल प्रॉपरली परफेक्टली कुक हुआ है, ये ना ओवर कुक है, बिल्कुल बराबर कुक हुआ है। आप देख सकते हैं जब हम इसे मैश करते हैं तो ये अच्छे से मैश भी हो जाता है। अब चने तो प्रॉपरली बॉईल हो चुके हैं। अब हम आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। तो एक बड़े बाउल में मैंने चने को निकाल लिया है। इन्हें क्रिस्पी बनाने के लिए मैंने इसमें कॉर्नफ्लावर डाला है। कम से कम 5 टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर मैंने इसमें डाला है। साथ ही मैंने थोड़े से चावल पीस लिए हैं बहुत बारीक, इसका पाउडर बना लिया है। 2 टेबल स्पून मैं वो भी ऐड कर दूँगी। इससे चने बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं और इसे हम अच्छे से कोट कर लेंगे। पानी का यूज़ मैंने नहीं किया है, ये हल्के गीले थे चने, इस पर अच्छे से कॉर्नफ्लावर और चावल का पाउडर कोट हो गया है। अगर आपके पास राइस फ्लावर है तो 2 टेबल स्पून आप वो डाल सकते हैं इसमें। अगर नहीं तो चावल को पीस कर भी इसमें डाला जा सकता है और नहीं तो सिर्फ कॉर्नफ्लावर से भी आप इसे कोट कर सकते हैं। ये सफ़ेद मोती के जैसे दिख रहे हैं, बहुत अच्छी तरह से ये कोट हो गए हैं। तो ऑयल को हम अच्छे से गर्म करेंगे। काफ़ी हॉट ऑयल में हमें इन्हें फ्राई करना है। तो तेल को मैंने अच्छे से गर्म होने दिया है। बाकी की तैयारी हम देख लेते हैं। 4 टेबल स्पून करीब मैंने बारीक चॉप्ड गार्लिक, 2 हरी मिर्च, अदरक थोड़ा सा और 1 बड़ी साइज़ का शिमला मिर्च बारीक कटा हुआ, 1 मीडियम साइज़ का गाजर बारीक कटा हुआ और 8 से 10 मैंने स्प्रिंग अनियन लिए हैं, जिसे मैंने पत्तों के सहित ही लिया है। इसमें मैं सेजवान चटनी का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो चिल्ली सॉस भी इसमें डाल सकते हैं। टोमेटो केचप भी हम इसमें डालेंगे, तो वो भी मैंने ले लिया है। विनेगर और सोया सॉस भी हम इसमें डालेंगे। तेल को अच्छे से गर्म होने देते हैं। इसके बाद हम इसमें चने धीरे धीरे करके ऐड करेंगे। स्पून से ही मैंने इसमें चने डाल दिए हैं। गैस का फ्लेम हम फुल रखेंगे। थोड़ी देर तक हम चने को चलाएंगे नहीं, 1 मिनट के करीब इसे छोड़ देंगे फ्राई होने के लिए। इसके बाद हम इसे थोड़ा थोड़ा टर्न करते जाएंगे। ये अच्छे से क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन हो जाए तब तक इन्हें हमें फ्राई करना है। तो बीच बीच में हम इसे थोड़ा सा चलाते रहेंगे ताकि ये इवनली ब्राउन हो जाए चारों तरफ से। आप देख सकते हैं ये अच्छे से ब्राउन हो चुके हैं, तो इन्हें हम निकाल लेते हैं। आप इनकी आवाज़ सुन सकते हैं, ये बहुत ही क्रिस्पी फ्राई किए हैं मैंने। अब मैंने सेम पैन को खाली करके इसमें 2 टेबल स्पून ऑयल डाला है। इसी में मैंने गार्लिक भी ऐड कर दिया है, जिंजर भी ऐड कर दिया है और ग्रीन चिलीज़ भी। तीनों को हमें कुछ सेकंड्स के लिए ही पकाना है, इनका कलर हमें चेंज नहीं करना है। तो कुछ सेकंड्स के लिए इन्हें हम चला लेंगे। गैस का फ्लेम हम फुल ही रखेंगे। चाइनीज़ कुकिंग में कुकिंग फुल फ्लेम पर ही किया जाता है। कुछ सेकंड्स के बाद मैंने इसमें स्प्रिंग अनियन, गाजर और शिमला मिर्च भी ऐड कर दिए हैं। 1 मिनट के लिए हम सब्जियों को सौते करेंगे। सब्जियों को हमें ज़्यादा नहीं पकाना होता है,
तो फुल फ्लेम पर इन्हें चलाते हुए हम 1 मिनट के लिए सौते कर लेंगे। इसमें मैंने 1 कप में हाफ कप कॉर्नफ्लावर ऐड करके इसकी स्लरी बना के रखी है, जो हम सॉस को थिक करने में यूज़ करेंगे। 1 टीस्पून ब्लैक पेपर पाउडर मैंने डाला है इसमें। इसे थोड़ा सा हम मिला देंगे। साथ ही इसमें अब हम सॉसेस भी ऐड कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने 1 टेबल स्पून टोमेटो केचप इसमें डाल दिया है। 2 टेबल स्पून इसमें मैंने सेजवान चटनी का यूज़ किया है, वो भी मैंने इसमें डाल दी है। 1 टेबल स्पून इसमें हम सोया सॉस ऐड करेंगे। तो तीनों तरह की सॉस डालकर हम कुछ सेकंड्स के लिए इसे हम और पकाएंगे। तो इन्हें हम थोड़ा सा मिला लेते हैं और कुछ सेकंड्स के बाद हम इसमें बाकी की चीज़ें भी ऐड करेंगे। सब्जियों में हमने अभी तक नमक नहीं डाला है, तो स्वाद अनुसार हम इसमें नमक डालेंगे और इसे थोड़ा सा मिला देंगे। चने को बॉईल करते समय मैंने नमक डाला हुआ है और सॉसेस में भी नमक होता है, तो बाकी का नमक मैंने इसमें थोड़ा सा डाल दिया है। कॉर्नफ्लावर की स्लरी अब हम इसमें डाल देंगे ताकि सॉस थोड़ी सी थिक हो जाए। 2 टेबल स्पून करीब इसमें मैंने विनेगर भी डाल दिया है। सारी चीज़ों को हम थोड़ा सा पका लेंगे। 10 से 15 सेकंड्स के बाद हम इसमें चने भी ऐड कर देंगे। हाफ एन आवर करीब हो चुका है चने को फ्राई किए हुए, अभी भी ये बहुत ही क्रिस्पी है। चने डालकर हम सारी चीज़ों को प्रॉपर्ली मिक्स कर देंगे। तो बहुत ही क्रिस्पी स्पाइसी चिली चना बनके रेडी है। इस नई तरह की चाइनीज़ रेसिपी को एक बार आप ट्राई ज़रूर करें और रेसिपी आपको कैसी लगी है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अब तक के आपके सपोर्ट के लिए थैंक यू सो मच। थोड़ा सा हम इसे स्प्रिंग अनियन से गार्निश कर लेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग। गुड बाय, हैव अ नाइस डे।